यूट्यूब चैनल कमांडो बर्ड्स। तो आज पूरा मैं 2 हफ्ते बाद वीडियो बना रहा हूँ। ठीक, अब हम देखते हैं हमारे चूज़े कितने बड़े हुए हैं। ठीक है, 1 महीना हो चला हमारे चूज़ों को। तो वीडियो मैं इसलिए नहीं था बना सका क्योंकि काम पर मसरूफ़ था। ठीक है, तो आज मौका मिला है वीडियो बनाने का, तो वीडियो बनाते हैं आज। तो आज आपको बताते हैं हमारे चूज़े कितने बड़े हुए हैं। ठीक है, तो चलते हैं चूज़े। तो चूज़े इधर बंद किए थे ये। तो ये हमारे वो तीनों चूज़े हैं। ठीक है, ये इनके वो पर निकल आए हैं। ये देखें आप, पहले इनके पर नहीं थे, पिछली वीडियो में आपने देखा होगा इनके पर नहीं थे, अब इनके पर आ गए हैं। तीनों के ऊपर पर आ गए हैं। अब इन्हें बाहर निकालते हैं एक एक करके। ये देखें, ये दोनों पीले 2 हैं और लाल 1 है। अब देखें ये करते क्या है। शाबाश, ये इनकी पहली ट्रेनिंग देंगे। ठीक है, आस्ता आस्ता। अब ये 3 खाने के ऊपर ध्यान हो गया इनका, खाने के ऊपर। तो एक वो भी आ रहा है, इनको देख के वो भी आ गया इधर कि क्या हुआ है। तो भाई आ जा, तू भी आ जा। तो ये रोटी डालेंगे इन्हें ये। तो भाई सबसे पहले रोटी डालेंगे। ए तू कितनी जल्दी आ रहा है खाने की तरफ, ये ले ऐश का। तो ये हमारा कबूतर एक ही है। ठीक है, ये अकेला ही है, बाकी सब बागी हैं। खा ले जल्दी खा ले। तो चूज़े को मैं बताता, चूज़े क्या कर रहे हैं भाई, अभी किधर हो। ये देखें, ये कीड़े निकाल रहे हैं जैसे। ये भाई एक शॉपर लेके भागता है, एक उसके पीछे भाग जाता है। भाई क्या मसला भाई, अब भाई और शॉपर क्यों मार रहे हो। तो जैसा कि हमारे चूज़े 1 दिन के हो गए, 1 महीने के हो गए, सॉरी 1 महीने के हो गए हैं। तो इनके ये पर निकल आए हैं। ये देखें, ये पर निकल आए हैं इनके ये। तो अब इनके पार कटिंग करेंगे। ठीक है, जब जैसे थोड़े के बड़े होंगे पार इनके, तो इनके पार कटिंग करेंगे। ये देखें, पहले इनके पार नहीं थे। अभी तू भी आ जा, चल भाई तू भी आ। तो इनके पार कटिंग करेंगे। ठीक है, चल छाल मार दे। तो वो किधर आ रहा है भाई, ये देख। अभी ठहर जा, तू कितनी रोटी खाएगा भाई, आटा ना ख़त्म कर दी हमारे घर का। तो ये इसने पता नहीं क्या पकड़ लिया है। ठीक है, तो जल्दी से मैं बाजरा और पानी और रोटी लेके आता हूँ। ठीक है, इन्हें बहुत प्यास लगी होगी। तो इधर से रोटी पड़ी हुई है। ठीक है, किनारे करने पड़ेंगे रोटी के। अभी ये कबूतर तो हमारा पीछे ही पड़ गया भाई। ये ले खा ले तू, ये ले। मैं चूज़ों के लिए आया था रोटी। ठीक है, अब कबूतर भी खाने लग गया है, तो कल से मैं कबूतर के लिए भी लेके आऊँगा। अब सबसे पहले इन्हें पानी डालते हैं और बाजरा डालते हैं। ठीक है, चूज़ों को। तो भाई कुछ ऐसा हो गया है, चूज़े ने रोटी गले में फंसा ली है। ठीक है, अब इससे पानी पिलाएंगे। तो आ जा, ये पानी पिलाएंगे इन्हें। ठीक है, अब तू खा ले केला केला। तो ऐसा कुछ हुआ है सीन के इनमें से एक ने ना उसे पानी पिलाना पड़ेगा, उसके गले में ना रोटी फंस गई है। ठीक है, ऐसे मुंह फुला रहा है। ये दे, एक आ गया, सारे आ जाएंगे। ये भी आ गए। तो ये वाला चूचा है ना जो, ये देखिए, इसने अपने गले में ना रोटी जो सांस ले रहा है ना, ये देखिए किस तरह सांस ले रहा है, यानी इसके गले में ना रोटी फंस गई है। ठीक है, तो अब इसे पानी पिलाना पड़ेगा। ये तो दोनों पी रहे हैं, उसे भी पिलाना पड़ेगा। ठीक है, ये देखे डगार किस तरह ले रहा है ये। तो अब हम ऐसे इसे अपने पानी पिलाना है अगर इस तरह करे। ठीक है, तो भाई पानी पी सबसे पहले, जल्दी कर। ये देखिए,
पानी पिएगा थोड़ा का भागेगा, थोड़ा पानी पिएगा थोड़ा का भागेगा, ठीक है, अपने आप सही हो जाएगा, ठीक है। पहले नहीं, पहले भी बड़ी बात 2-3 बार ऐसा हुआ है, ठीक है। पानी पिएगा तो खुद ही सही हो जाएगा। अभी रोटी पहले थोड़ी खानी थी ना, पहले तो भाग भाग के रोटी खा रहे थे, ठीक है, जैसे रोटी देखी नहीं है। अब रोटी खा ली है तो अब ये पानी पी रहा है, ये देख। उस बेचारे को रोटी नहीं दी तो वो इधर फिर रहा है, ये देखे वो कैसे घूम रहा है। तो उसे गले में हिचकी नहीं जो कहते हैं, वो हिचकी लग गई इसे, ठीक है। अब मैं इसे पकड़ के पानी पिलाऊंगा। तो भाई रोटी खा लो भाई। अबे तू भी खा ले, तू किधर भाग रहा है। अब भाई अब इन्हें ना रोटी डालने लगो, ठीक है, ये देखे ये कैसे खाएं। ये ले पकड़। तो कबूतर इनसे डर रहा है। ये लड़ो लड़ो भाई लड़ो, ये और ले लो, लड़ते क्यों हो भाई। ये लालची चूचे हैं हमारे, जितना भी डालो खाते हैं, रचते नहीं है, ठीक है। ये ले। तो भाई इतनी थोड़ी की रोटी देंगे, ठीक है, तो कल से ज़्यादा लेके आएंगे। और ये कबूतर को बेचारे को नहीं अपने पास नहीं आने दे रही, वो दूर दूर खड़ा है। ये ले। तो भाई अब हमारे चूजे बड़े हो गए हैं, तो इनके लिए हमें पिंजरा चाहिए। तो पिंजरा हमारे पास नहीं है, ठीक है। पहले तो इसे डब्बे में बंद करते थे, ठीक है, ये डब्बे पे। तो अब इनका पिंजरा बनाना पड़ेगा। तो देखते हैं आगे आगे होता क्या है, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देख भाई लड़ लड़ के रोटी खा रहे हैं, रोटी नहीं कभी देखी। उस बेचारे को भी अपने पास आने दो, वो दूर दूर रह रहे हैं इनसे। वो कह रहा पता नहीं कौन से एरियन आ गए हैं, ठीक है, अपने इलाके में। पहले कबूतर केला रहता था, ठीक है, अब से ये चूज़े भी आ गए हैं इधर। ये भी इनके साथ ही रह करेंगे। वो देखें, ये ले, ये अभी उससे भी खाने दे कि केले खाओगे। ये वो देखे, उसे नहीं खाने दे रहा। और भैया से केले केले खाओगे।